ओके, हम यहाँ पे थे. अल जुज़ुल अव्वल मिन इस्ना अशरा मोरबन. ओके, सो द फर्स्ट पार्ट ऑफ द नंबर 12 इज मोरब. फॉर एग्जांपल नहू यद्रुसु फिल फसली इस्ना अशरा तालिबन. इन द क्लास there are 12 students are studying. Okay. Ra'aytu ithnai ashara taliban. Ithnai hai ki ithna? Ithnai. Ab yahan pe hona chahiye tha, ithnai na hona chahiye tha na. To noon kya ho gaya? Delete. Right, okay. I saw 12 students. Okay. Ab yahan pe bhi dekhein, ithna na hona chahiye tha asal mein. लेकिन वो खैर डिलीट हो गया. ओके, नेक्स्ट जो है हाज़ ताम ली इस्नै अशरा तालिबन. दिस फूड इज फॉर 12 स्टूडेंट्स. ये कल हमने पढ़ा था कि दो तरह की इराब होती हैं, एक असली और एक फरी. लेटेंट जिसको हमने कहा था छुपी हुई. असली वो जो हमें फत्ता कसरा दम्मा कहते हैं, और फरिया नहीं होता, फरिया वो थी वाओ अलिफ या. ठीक हो गया. असलिया में फत्ता कसरा दम्मा और फरिया में वाओ अलिफ या हमने पढ़ा था. ठीक. अलामतुल इराबी अल असलिया वल फरिया. So, علامة الإعراب الأصلية في الاسم. Okay. So, in the اسم. اچھا, الضمة وهي علامة الرفع ورفع. الفتحة وهي علامة النصب. والكسرة وهي علامة الجر. Next, وهناك علامة أخرى فرعية. Secondary, ठीक है. देर आर सम अदर सेकेंडरी अलामात साइन हरकात. सेकेंडरी अलामात. ओके, वहिया फिल अनवाई आती है थी मिनल अस्माई. And these are in the following types of nouns. Jamal Muannath Salim. Jamal Muannath Salim. Jamal Muannath Salim kaise kehte hain? Jamal is plural, Muannas is feminine, Salim is sound, so the sound feminine plural. ठीक है, सारे लफ्ज़ों में इसके आखिर में अलिफ ता होता है अमूमन. Okay, let's start here. Alamatun nasabi fihi al-kasrat. अब यहाँ पे फतह होना चाहिए था, लेकिन ये फरी हम इस्तेमाल किए, कसरा लगाई है. क्योंकि जो है समावात के feminine plural. Okay. Next is al al mamnu min as-sarf. Okay, al mamnu min as-sarf. Okay, alamat al jarri fihi al fathati. Fathata. Fathatu khabar hai. Fihi al fathatu. Nahu idhab ila fir'auna. Okay, so actually fir'aun. नॉर्मली इला के बाद फिर आउनी होना चाहिए, कसरा होना चाहिए, लेकिन ये यहाँ पे फतह हो गया क्योंकि हमें कैसे पता चला कि ये फिरौन मामलों में सर्फ है.
ممنوع من الصرف كيوم پہلی ہے. بک کا آخری چپٹر تھا غالباً، یا سیکنڈ لاسٹ چپٹر تھا. نان عربک نیم ہے، عجمی نام ہے، اچھا عجمی اچھا نام ممنوع من الصرف ہوتے ہیں. الاسماء الخمسة these five five فائیو nouns ناؤنس، یہ فائیو ناؤنس. وهي and these are okay ابوك اخوك حموك فوك ذو his father your father your father your brother hamuka is the سوسر اور دیور دونوں کے لیے. okay hamuka is father in law and brother in law باقی جو بھی brother in laws ہر چیز ہے سالہ سب اسی میں آ جاتے ہیں بالکل. ذرا ایک میں ہولڈ کریں. السلام علیکم. اچھا یہاں پہ تھے ہم، ہمو کا. ٹھیک ہے آگے. تو ہمو کا فادر ان لا بردر ان لا فو کا یور ماؤتھ زو ہیونگ تھنگ مالک ہونا کسی چیز کا. زو اخلاق ان با اخلاق. نیکسٹ وڈ بی کل العلامات فیہا فریت آل دیز علامات علامات ان اٹ سیکنڈری. اوکے وہی ہے اینڈ دیز آر علامت الرفع الواو انہو ایگزامپل سو علامت الرفع اینڈ واو فار ایگزامپل اجا ابو کا ابو کا واو یہاں پہ تو اٹس رفع ڈیڈ یور فادر گو کیم آیا. ہاں ڈیڈ یور فادر اوکے نیکسٹ علامت النصب الفی الف الف ہوتا ہے تھاؤزنڈ الف ہوتا ہے الف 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 ہو کیا واو یہ الف اور یہ نیکسٹ یا ہوگا ٹھیک ہے نحو عارف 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 اباکا
I met your father. I know your father. I know you. फिर ये नसब है तो अलिफ के अलामतुल जर्रिल या है नहू अना सैयारतु अभी का वेयर इज योर फादर्स कार Next. تغرب الأسماء الخمسة بهذه العلامات إذا كانت مضافة إلى غير ياء المتكلم so تغرب الأسماء الخمسة so تورب الاسماء الخمسة, ये जो पांच नाउन है मोरब होते हैं. मोरब हो गया There is five nouns or more. بهذه العلامات and the in these the علامات and okay. إذا كانت مضافة which are in the مضاف إذا كانت كان होता है be इसका वैसे मतलब होता है be और ये माजी को शो करते हैं हम when it is with when it is muzaf to other than ya mutakallim yani ki jab bhi ya mutakallim ke alawa kisi ke sath ye muzaf hoga to ye jo panch alfaz hote hain in alamat ke sath murab honge theek hai okay samajh aa gayi hai is poore jumle ki is murab بهذه العلامات with these علامات sir with these علامات okay then if when okay وإلى أغربت بالعلامات الأصلية and they are not the इसके अलावा इला का मतलब होता है इसके अलावा okay and other than these okay. इसके अलावा ये इनको इराब लगाई जाती है उरीबत का मतलब होता है इराब लगाई जाती है these are vowelized with अलामात अलअसरिया असली इराब के साथ यानी कि वो ये कह रहा है कि जब भी ये पांच असमा जो होंगे क्या हो गया तुरबुल अस्माउल खमसा तो बिहाज़िल अलामात इज़ा कानत मुज़ाफ़त नहीं लगाए जब ये या मुतकल्लिम के अलावा किसी के साथ मुज़ाफ होंगे तो इनको इन अलामात के साथ हम इराब मोरब करेंगे इराब लगाएंगे और इसके अलावा जब भी ये जुमले आएंगे तो उनको असली फता कसर दम्मा के साथ हम इराब लगाएंगे ठीक हो गया ठीक है तो नहू फॉर एग्जांपल ली अखुन ली अखुन आई हैव अ ब्रदर नेक्स्ट साल तू अखन आई आस्क्ड I asked a brother, मैंने एक भाई से सवाल पूछा अंत का खून का आखिन का से जर है यू आर का लाइक अ ब्रदर अंत का आखिन आप भाई जैसे हो नेक्स्ट देखिए हो गया जमा जमा मुजक्कर सालिम सालिम है ओके कुल्लुल अलामाती फीहि फरियतिन फरियतुन फरियत तो जो यहाँ पे वही है जमा मुज़क्कर सालिम जो है साउंड मास्कुलिन प्लूरल ये अलामातु रफ़ल वाव नहु दखलल मुदर्रिसूना ओके द टीचर्स एंटर्ड Next would be Alamatul Nasab Al-Yaw Nasabi Al-Yaw So, Nahu example Sa'altul Mudarrisina I asked the teachers Next is Alamatul Jarri Al-Yaw
यहाँ पे यहाँ हो जाएगा नहु हाजी गुरफतु गुरफतुल मुदर्रिसीना, दिस इज़ द टीचर्स रूम. नेक्स्ट अलमुसना अलमुसन्ना, अलमुसन्ना इज कुल्लु ललामाति फीही फरियतुन वहिया. मुसन्ना जो है ड्यूअल ना. हाँ, बिल्कुल ड्यूअल. यहाँ पे अलामातु रफ़ाइल अलिफ ये क्या ना हो गाबी गाबा फेल माजी. गाबा तालिबानी, गाबा तालिबानी द स्टूडेंट्स एब्सेंट है. टू स्टूडेंट्स वर एब्सेंट, दो स्टूडेंट गायब थे. स्टूडेंट्स वर एब्सेंट. नेक्स्ट इज अलामातुन नसबील याउ नहु तालिबुल मुदीरी तालिब. ओके अच्छा ये तल ओके तलबा फिल तलबा माजी. तलबल मुदीरी तालिब मुदीर फाइल है. तलबल मुदीर. अच्छा फाइल होगा तो मुदीरा होगा. फाइल होता है तो मरफू होता है, दम्मा होती है. ओके अगर मफूल होगा फिर फतह होगी. अच्छा तो तलबुल मुदीरु ठीक है, तलबुल मुदीरु तालिबैनी. ठीक है. द प्रिंसिपल टॉट दी टू स्टूडेंट्स नहीं क्या मतलब कि आपने तलबा का, टीचिंग टॉट में. नहीं, तलबा का मतलब होता है बुलाना. वो हमने कहते हैं ना, वज़ीर आज़म ने फलाने बंदे को तलब कर लिया, चीफ जस्टिस ने फलाने मिनिस्टर को तलब कर लिया अदालत में. समन इंग्लिश में होता है समन करना, समन. नेक्स्ट अलामतुल जर्रिल याउ नहु हाजिहिल गुरफतु ली तालिबैनि, दिस रूम बिलोंग्स टू दिस टू स्टूडेंट्स. ओके दिस रूम बिलोंग्स टू दिस टू स्टूडेंट्स. ओके अल इराबु तकदीरी. ठीक है. ये हमने कल पढ़ी थी, कुछ याद है क्या होता है अल इराब व तकदीरी? अलराबु तकदीरी जो है हमने हिडन छुपी हुई इराब, यानी कि अच्छा ऐसी आखिरी हरकत जो हमें नजर ना आ रही हो छुपी हो. अच्छा इन सब में हमें कुछ ना कुछ नजर आ रहा था, कसरा फतह दम्मा अलिफ वाओ या कुछ ना कुछ नजर आ रहा था, और इसमें कुछ भी नजर नहीं आएगा. ला तज़हरु अलामातुल इराबी फी सलासती अनवाइन अनवाइन मिनल अस्माई. ला तज़हरु अलामातु तो जो यहाँ पे जो है ये अलामत जाहिर नहीं होते. यानी कि जो इसम की तीन टाइप्स हैं, कितनी टाइप्स, थ्री टाइप्स ऑफ, थ्री कैटेगरीज ऐसी हैं जिनमें उनकी जो इराब होती है वो, जो उनकी आखिरी वावल होता है वो जाहिर नहीं होता, नज़र नहीं आता. द थ्री टाइप्स ऑफ इसम इन विच द इराब इज नॉट विजिबल. So, فتخدروا فيها العلامات. So the alamat, the sign, the vowel in it is hidden. Next, وهذه الأنواع أنواع أنواعها وهذه الأنواع هي and these types نو کی جمع انواع types categories. These types of categories
अल मकसूरु अल मनखूसु वल मुजाफु इला याइल मुतकल्लिम। मकसूर का कुछ याद है क्या था हमने पढ़ा था एक तो जो है या आखिर अलिफ में? मकसूरा और अलिफ मद्दा। ठीक हो गया। और मनकूस? मनहूस मनहूस क्या पढ़ा था? ये आगे जिसके आखिर में या होती है, नुक्तों वाली। कौन सी या? नुक्तों वाली या अच्छा होती है। और तीसरा मुजाफ इला याल मुतकलम, ये क्या होगा? फर्स्ट पर्सन सिंगुलर। बिल्कुल, जैसे इस्मी इब्नी। इब्नी आखी। अल मकसूरु हुआ अल इस्मुल मुरिबु अल्लदी आखिरुहु अलीफुन ली لازم लाजिमा हो लाजिमतुन महु अल मुस्तशफा अल फता अल असा। ठीक मुस्तशफा हॉस्पिटल है, फता क्या है? है। मैं समझा नहीं आपका बात। नहीं, अल मुस्तशफा हॉस्पिटल है, अल फता का मतलब क्या है? अल्फता नौजवान, यंग मैन। और जो अल असा इज स्टाफ। हाँ आज मूसा अलैहिस्सलाम का आसा, स्टाफ, इसको हम असा कहते हैं। स्टाफ। हाँ, अच्छा इसको क्लब कहते हैं इंग्लिश में, लाठी। अच्छा कुछ और भी लफ्ज होगा इंग्लिश में, खैर। स्टाफ यूज नहीं करते हैं। स्टाफ रूम अलग ही है, इसको भी नहीं स्टाफ। स्टाफ नहीं, स्टाफ नहीं है। स्टाफ तो इंसान होते हैं ना। असार स्टिक को कहते हैं, जो स्टिक की किस्म होती है ना क्लब, उसको हम कहते हैं स्टिक। लंबा सा डंडा समझ लें। हाँ लेकिन आई थिंक उसको इंग्लिश में स्टाफ भी कहते हैं। दूसरे मतलब तो स्पेलिंग सेम है लेकिन जो है वो माने अलग होता है। शायद शायद हो। ठीक है। तुकद्दिरु फीहि अलामातु अलामातु सालिसु लहु सलास सलास। ओके सलासु लहु तुकद्दिरु फीहि अलामातु छुपी होती सलास। है इसमें, तीन अलामात छुपी होती हैं। कौन सी तीन अलामात? फतह, कसरा, दमा छुपी होती हैं। ओके थ्री अलामत। इंग्लिश में अलामत को क्या कहते हैं? साइन, साइन वॉवल्स और अलफात साइन। भी कहते हैं, वावल भी कहते हैं। वो ओके ठीक है। सो नहु तीजा खत्म अल फता अल अफआ बिल असा। So the man, the young man, killed the afa का मतलब क्या है? वाइपर, वाइपर स्नेक। Killed the viper with his with the staff. ओके Okay. Next. تقول في إعرابي هذه الكلمات. इन अल्फाज की एराब में कहा जाता है। So तकुलु इज इट इज सेड या यू विल इज से, दोनों इसके मतलब है। यानी क्योंकि आपसे कहना है कि इन अल्फाज को इराब करो, तो इराब आपने यूँ करनी है कि फतह जो है फाल मरफू है, इसकी अलामा रफी दम्मा मुकद्दरा है, यानी कि छुपी हुई दम्मा है मरफू, लेकिन इसकी जो अलामत है वो छुपी हुई है। कलिमाती होगा ना। तकुलु फी एराबी ही हाजिल कलिमातु, खबर है, हाजी की वजह से कलिमातु खबर हो गया। नेक्स्ट अल फता फाल मरफू अलामतु रफ अलामतु रफ ही दम्मतुन मुखद्दरतुन। जम्मा मुकद्दरा छुपी हुई दम्मा, हिडन। ओके हिडन दम्मा मतलब क्या है? फाइलुन मरफून जो पास्ट वर्ब है ना।
फाइल मरफू कहते हैं, फाइल कहते हैं सब्जेक्ट को, मरफू उस लफ्ज़ को कहते हैं जिसके आखिर में दम्मा होती है, साथ ही उसने लिख दिया कि इसकी जो अलामत है दम्मा वो छुपी हुई है। ओके सो अच्छा था ये जो है। ओके इसमें द यंग मैन का जो है इसका जो फाइल छुपा हुआ है। अच्छा तो नॉर्मली जो है आप अलफतू कहना चाहिए था, लेकिन जो है अलिफ मकसूरा होने की वजह से जो है अलफता हो गया। अलफताउ होता है वैसे, यानी कि तो ठीक है। ठीक है अल अफ आ सेंटिंग वाइज पर मफूलुन बिही मनसूबुन होना चाहिए, अलफता अलफता होना चाहिए जो है। अलामत नसब फतहतुन मुकद्दरतुन, ये भी जो है नसब इज हिडन। नेक्स्ट जो है अल असा मजरूरुन बिल बाई अलामतु जर जर हो जर रही कसरतुन मुखदरतुन मुखदरतुन। ठीक है अल मनकूस इसका पॉइंट लिखा हुआ है, पढ़ने तो पढ़ने और ना चलो। इधा नून अल मकसूरु फतिल अल्फी अल्फिन और अल्फुन अल्फुन फिन्नुत थी निल्तिखाइस साकिन साकिनाइन साकिनाइन। इधा नून यहाँ ये दिस नून नून कहते हैं तनवीन वाला जो नून होता है, इसमें बाद वो वाला नून है। वो कह रहा है जब नून हो या नून मुकसर उजीफत अलिफ, जब इसके साथ तनवीन हो, आसान लफ्ज़ों में वो क्या कह रहे हैं, जब इसके साथ फतह के साथ क्या हो तनवीन, उजीफत अलिफ हो, अलिफ को डिलीट कर लिया जाता है। कौन सा अलिफ, ये फतह के आखिर में आपको अलिफ नज़र आ रहा है ना, अलिफ मकसूरा। वो कह रहा है फतह जब के साथ इसके साथ तनवीन होगी तो हम इस अलिफ को डिलीट कर देंगे। क्यों डिलीट करेंगे, ली इतका इस साकिनैन दो सुकून अगठे आ जाने की वजह से, समझाओ या ना समझाओ। हम ये लफ्ज़ इसको इसका इस तरह लिखते हैं फतह। ये असल में क्या होता है अलिफ मकसूरा होता है, अलिफ मकसूरा यानी कि ये चीज़ असल में यहाँ पे ये चीज़ होती है फतह अलिफ के ऊपर सुकून। अब उसने कहा जब इसके साथ तनवीन हो जाए, ठीक है तनवीन का भी मतलब शायद आपको याद हो, मैंने पढ़ा था कि दो फतह जब होती है, हमने मैंने आपको बताया था यहाँ एक इस तनवीन का मतलब ये है कि लफ्ज़ से नून से पहले फतह है लफ्ज़ पर और नून के ऊपर सुकून है, ठीक है। अब यहाँ पर अगर हम तनवीन लगा देंगे तो इसका मतलब है यहाँ पे नून सुकून है और ये लफ्ज़ सुकून पहले से मौजूद है, ये अलिफ तो फिर ख़त्म हो जाएगा फतह वाला, तो यहाँ पे दो सुकून इकट्ठे हो गए, ठीक है एक ये सुकून हो गया एक ये सुकून हो गया। तो हम क्या करेंगे इस वाले को बीच में से डिलीट कर देंगे, इस वाले को ये बन जाएगा फतन, यानी पढ़ने में हम क्या लिखेंगे इसको फतन, सॉरी यहाँ पे फतन लिखेंगे और पढ़ेंगे इसको इस तरह, इसको भी मैं मिटा दूँ, हाँ पढ़ेंगे इस तरह फातन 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 नून के ऊपर सुकून, इस तरह पढ़ेंगे और इस तरह लिखेंगे और ये जो बीच में से अलिफ है ये लिख हम इसको पढ़ेंगे नहीं लिख कर देंगे। टेक्निकल सा पॉइंट है वैसे, चलो कोई नहीं। इसी तरह अलामात जो अलिफ होती है वो इसमें डिलीट हो जाती है, हज़फ़ हो जाती है। तो कहना कि अच्छा अगर नून के बाद पहले नून ये तनवीन है, नून ही है तनवीन, नून मकसूर से मुराद तनवीन है।
तनवीन हो, उसके बाद जो है तनवीन से पहले अलिफ मकसूरा होना चाहिए। ये तनवीन उसके अलिफ के बाद होती है। अच्छा हाँ ओके, व्हेन व्हेन अलिफ कम्स और व्हेन नून मकसूर, व्हेन तनवीन कम्स आफ्टर अलिफ राइट। ये उसने यूँ लिखा है कि जब होती है तनवीन, ठीक है, आसान लफ्ज़ में जब होती है तनवीन, हुज़ीफ़तिल अलिफ़ु, अलिफ़ को डिलीट कर दिया जाता है फिर नुत्की प्रोनाउंसिएशन में, ताकि दो सुकून इकट्ठे होने से बचा जा सके। जैसे अल फ़तह को हम फ़तन करेंगे, इस अलिफ़ मकसूरों को छोड़ ही दिया, वैसे हम होते हैं ना फ़तह लंबा करके पढ़ते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर क्या कर दिया, अलिफ को छोड़ दिया, फ़तन कर दिया, सिंपल शॉर्ट। सही ओके। सो नाउ फॉर एग्जांपल फता टू फतन ठीक है। अच्छा आगे, अल मनकूस हुआ हुआ अल इस्म अल मुअरिब अल मुअरिब मुअरिब अल इस्म अल मुअरिब अल्लज़ी आखिरुहु याउन ली लाजिमा लाजिमा मनकोस लाजिमा वैसे मतलब होता है जिसकी आखिर में या लाजमी होती है। मकसूर उन मा कबला, और उससे पहले वह कसरा होती है, यानी कि आखिर में या लाजमी होती है और या से पहले कसरा होती है। وهو القاضي الحامي الثاني المحامي okay. المحامي الثاني الماضي الواضي المعاني इन सब के आखिर में कसरा प्लस या है, ठीक है। मीनिंग्स बाद में देख लेते हैं ठीक है। मैं नहीं, चले मैं ये तो पढ़ लेता हूँ। काजी जज हो गया, मुहामी बैरिस्टर वकील, असानी सेकंड, अलमाजी पास्ट, अलवादी वैली, अलमानी मीनिंग। नेक्स्ट भी तकदरु फीह दम दमतु वल कसरतु यानी कि इसमें दम्मा और कसरा छुपी होती है, हमें नज़र नहीं आती। हम यूँ नहीं कह सकते अलकाजी यू अलमुहामी यू अलकाजी यी अलमुहामी यी, हम इस तरह इसको पढ़ नहीं सकते क्योंकि दम्मा और कसरा छुपी हुई है। तज़हरु फीही अल्फतहतु इनमें वहु फतह ज़ाहिर होती है, जैसे अलकाजिया अलमुहामिया असानिया, इस तरह हम इनको पढ़ सकते हैं अगर ज़रूरत पड़े जुमले के हिसाब से। सअल अल-क़ाज़ी अल-मुहामिया अल-जानी ठीक है, अब यहाँ पे देखें ज़रा, यहाँ पे क्या होना चाहिए था, दम्मा, लेकिन क्या है, दम्मा छुपी हुई है, इसलिए हमने सुकून आपकी आसानी के लिए उसने लिखा है। अब यहाँ पे फतह है, फतह जाहिर है, तो इसलिए उसने फतह लिखा भी है, पढ़ा भी है। अब यहाँ पे थी कसरा, कसरा छुपी हुई थी, तो इसलिए हमने उसको सुकून कर दिया, पढ़ा ही नहीं। ओके सवाल अल-खफी अल ओके दी दी जज आस्क्ड दी लॉयर और जानी जानी कहते हैं प्रिजनर, कैदी, मुजरिम। जज आस्क द लॉयर अबाउट द प्रिजनर प्रिजनर के लिए कौन लाजमी, मुजरिम के लिए होता है इंग्लिश में। नेक्स्ट तकुलु फी अराबी हाजिल कलिमात तकुलु ओके सो कहा जाता है या आप कहते हैं, इट इज कहेंगे, सेड दिस ओके इट इज सेड इन दिस अराब सो इट इज सेड इन द इराब ऑफ दीज वर्ड्स। इराब एक ऐसे काम को कहते हैं जब फंसी के सवाल होते हैं पेपर में,
इस तरह के लफ्ज़ लिखे होते हैं या जुमले लिखे होते हैं तो उनसे हमें कहा जाता है कि इनको इराब करें। तो ऐसा जब भी होता है फर्स्ट में ये जुमला लिख देंगे हम साल अल काजी अल मुहामी अनिल जानी साल ही देंगे कि ए रब हाजिल कलिमात कि इनको इराब करें। तो उसमें स्टूडेंट फिर ये काम करता है कि ये पूरा पूरा जुमला खुद लिखते हैं फ़ाइल मरफू रामत रफ़ी दमा मुकदरा ये चीज़। इस काम को हम कहते हैं इराब। फाइल मरफून मुकद्दरा ठीक है मरफू लेकिन दम्मा छुपी हुई है। नेक्स्ट में जो है अभी हमने भी पढ़ा था ये ओके यहाँ पे जो अलहामिया मफूलुन बिही है मंसूब है अलामतुन अलमुहामिया ओके अलमुहामिया है ये मफूलुन बिही है मंसूब है और जो अलामत नसब जो है जाहिर है ओके ठीक हो फतह जाहिर ओके। नेक्स्ट जो है अलजानी है मजरूर है बी अन علامة جره كسرة مخترة ठीक हो شوف ज़्यादा मुश्किल तो नहीं लग रही ये किताब। नहीं ठीक है وقد يكون المنقوص محذوفا और जो मनकूस होता है यानी कि मनकूस उस जिस्म को कहते हैं जिसके आखिर में या होती है ये मनकूस माजूफ या इसका या डिलीट भी हो सकता है ऐसी हालत में भी हो सकता है कि इसका या डिलीट हो। मनकूस ऐसी हालत में भी हो सकता है कि इसका या डिलीट हो। وقد يكون المنقوص محذوفا محذوف الياء तो हमें क्या क्या वक़द का मतलब क्या है एंड कैन भी वाह का मतलब हो गया एंड और कद का मतलब होता है ये ताकीद के लिए इस्तेमाल होता है बी श्योरली एंड इट श्योरली कैन बी एंड मनकूस श्योरली कैन बी डिलीटेड विद या। जो मनकूस इसम होता है वो या से डिलीट भी हो हालत में भी हो सकता है। deleted. So now, ذهب قاض إلى محام. ذهب قاض, so the judge went to the lawyer. ठीक है अब इसमें वन पॉइंट लिखा। इसमें क्या है काजी का जो या था वो भी डिलीट है मुहामी का जो या था वो भी डिलीट है। आप देखते हैं क्यों डिलीट है पढ़ें जरा। या ओके खादिन फाइल मरफून कसर अलामत हो तो रफा आखिर में पॉइंट था ना वहां पे वन लिखा हुआ है ये वन पॉइंट पढ़ें। तस्बुतु याउल मनकूसु फी सलासी हालातिन वहिया ठीक है तस्बुतु का मतलब होता है साबित रहता है कायम रहता है रिमेन रहता है या मनकूस तीन हालात में तीन कंडीशन में यानी कि जो इसका मनकूस का या है वो सिर्फ तीन कंडीशन में रहता है। वहिया और वो हैं दीगर यकून मोहल्लन बिल अलिफी वल लामी नहु अल खादी। सो पहले जो है अन यकूना मुहल्ला बिल अलिफी वल लामी वाला का मतलब ऐसे लफ्जी मतलब होता है गार्निश गार्निश होता है जॉइंट होता है ये इसका मतलब होता है यानी कि तो जब इसका उसके साथ अलिफ और लाम जुड़ा हो फिर
So let me now R together. जब इसके साथ अलिफ लाम जुड़ा हो, अलिफ लाम कैसे कहते हैं दी को, जब अलिफ Okay. लाम जुड़ा हो फिर उसका या साबित रहता है, कायम रहता है। And then yeah remains. Next would be أن يكون مضافا نحو قاضي مكة. Okay, in مضاف. ठीक है, नेक्स्ट एक तो जो है अलिफ लाम टुगेदर हो, नेक्स्ट मुदाफ में अन यकून मंसूबन नहु इन मंसूब सालतु हादियन. ओके नेक्स्ट. जब जब ये मंसूब हो फिर भी इसका या होता है, सिर्फ तीन कंडीशन में। अब यहाँ पे ये तीन कंडीशन नहीं थी तो इसलिए या डिलीट हो गया। ओके تقول في آراء في إعراب هاتين هاتين الكلمتين تقول it is said in these آراء in these in the إعراب of these two words. Okay, it is said in the إعراب. दफ्तर का टाइम तो नहीं होना अभी, अगर हो तो हाँ इंशाल्लाह ठीक है, यहाँ मैं 8 बजे शुरू होना है. ठीक है, और फिर अब तक पढ़ते हैं इंशाल्लाह इसको नेक्स्ट टाइम। चलो हाँ इंशाल्लाह, चलो ठीक है, इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।